अगर आप सब चारा दे रहे होते तो जहाँ पे एक बंदा काम कर रहा है आपका हेल्पर, तो यहाँ पे आपको कम से कम 3 बंदे रखने पड़ते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में हाजिर है जहांजेब खान और हम मौजूद हैं बलाज कैटल फार्म पे। न्यू फार्मर हजरात जो नया सेटअप स्टार्ट करना चाहते हैं, उनके पास एक जो बड़ी चैलेंजिंग बात होती है वो ये होती है कि वो कितने हेल्पर हायर करें, कितने जानवरों के लिए। तो देखिए, एक तो सबसे पहली ये चीज़ होती है कि आपने जानवरों को खुराक में क्या देना है, ये डिसाइड करना होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल, क्या आप सब चारे की तरफ जाना चाह रहे हैं या आप वंडा या साइलेज वगैरह देना चाह रहे हैं। तो कोई भी फार्मर हजरात 90% मैं तो यही कहूँगा कि सब चारे से दूर भागते हैं और वो वंडा या साइलेज की तरफ जाते हैं, जो कि सबसे बेस्ट है वेट गेन करने के लिए। अगर आप वेट वाले जानवर रखना चाह रहे हैं या इवन कि आप डेयरी फार्मिंग कर रहे हैं, तो उसके लिए भी वंडा या साइलेज यूज़ किया जाता है। तो हमारे पास इस टाइम फार्म पे हम आपको दिखाएं अगर, तो कम अज़ कम 35-36 जानवर मौजूद हैं। ये बाज़ों का 50 होते हैं, 45 तक 50 तक इनकी रह जाती है एवरेज हमारी। इसमें हमारे पास शुरू से ही हमने स्पेशली फार्म के लिए एक ही बंदा हायर किया हुआ है। उसमें यह है कि अगर आप वंडा और साइलेज खिला रहे हैं जानवरों को, तो यहाँ पे आपको अगर आपके पास इवन के 60 जानवर भी है, 70 जानवर भी है और आपने वो खुला रखा हुआ है, आपने बांधते नहीं है, जैसे कि ये हमारे जानवर खुले हुए हैं इधर, तो आपका 60 जानवर का भी 65-70 जानवर का भी एक ही बंदा इजीली उसे हैंडल कर सकता है। हमारे पास ये जो जानवर खड़े हैं, कम से कम 20 जानवर बाहर खड़े हैं। अगर कैमरा मैन आपको सारे दिखा सके तो ये 20 जानवर बाहर हैं, तकरीबन 18-17 जानवर जो है वो अंदर खड़े हैं। लेकिन उसके बावजूद भी, क्योंकि बाहर वाले को बांधना छोड़ना, इसे रात को अंदर बांधने का चक्कर होता है, पानी पिलाने के लिए वो करना, तो थोड़ा यहाँ टाइम कंज्यूमिंग है। लेकिन ये सब होने के बावजूद भी एक ही बंदा इन्हें इजीली हैंडल कर रहा है। यहाँ पे अगर हम 20 जानवर और भी बढ़ा दें तो आपको एक ही बंदा सारा कुछ आराम से कर सकता है। इसमें इवन कि हमारे पास तो जो हमने सजावल आप दिखा भी दें, सजावल हमने यहाँ हायर किया हुआ है, तो ये एक बंदा आराम से सारे मामलात को देख रहा है। अगर आप सब चारा दे रहे होते तो जहाँ पे एक बंदा काम कर रहा है आपका हेल्पर, तो यहाँ पे आपको कम से कम 3 बंदे रखने पड़ते, क्योंकि जहाँ पे आपके पास 40 जानवर खड़ा हुआ है, तो मैं तो कहता हूँ एक बंदा तो सारा दिन जो है, या 2 बंदे तो सारा दिन चारा काटने में उनका गुजर जाता है, 1-2 बंदा इधर भी ज़रूरत होता है। अच्छा, अगर आप सब चारा कर रहे होते हैं तो आपका जानवर सफाई के मामलात में इवन के वो आपको तंग कर रहा होता है, उसके बार बार पेशाब करना, सब चारे से ये चीज़ होती है। वंडा खिला रहे हैं या आप साइलेज खिला रहे हैं, इससे ये जानवर पेशाब भी कम करता है, मतलब सफाई के इतने मामलात भी उससे ख़राब नहीं होते। अगला ये है कि अक्सर लोग ये सोचते हैं कि सब चारा उन्हें सस्ता पड़ता है और वंडा महंगा पड़ता है। यार, किसी हद तक हो सकता है सब चारा सस्ता पड़ता है, लेकिन उसमें बहुत सारे मामलात भी हैं कि आपका एक तो जानवर वो वाली ग्रोथ नहीं करता किसी सूरत भी। ये जस्ट बातें होती हैं, कोई कहते हैं नहीं जी सब चारे से ग्रोथ करता है। जस्ट जानवर अब एक उसका पेट फूल जाता है जी, पेट बढ़ा देता है, कोई वो वेट गेन नहीं कर रहा होता। और कुछ जानवर होते हैं उन्होंने पेट इवन कितना बढ़ाया हुआ होता है और लोग कहते हैं कि ये बहुत मोटा हो रहा है, वो जानवर फार्मर हजरात तो खरीदते भी नहीं है, ऐसे जानवर से वो दूर भागते हैं। तो हम आपको ये कहेंगे कि आप उस चीज़ की तरफ ना जाए कि सब चारा हमें सस्ता पड़ता है। अच्छा, जहाँ पे आप एक बंदा आपने हायर किया हुआ है, आपके पास 50+ जानवर हैं, आपने वंडा खिला रहे हैं और एक जानवर बंदा आपके पास है, अगर आप वहीं पे सब चारा खिला रहे हैं और आप बंदे वहाँ पे हायर कर रहे हैं 3, तो आप खुद हिसाब करें कि आपका बजट कहाँ चला जाएगा। तो वहाँ अगर थोड़ी बहुत आपको बचत होती भी है, तो आप जो एक्स्ट्रा लोग यहाँ पे हायर कर रहे हैं वो आपकी सारी बचत ले जाते हैं। तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप इवन कि अगर 100 जानवर अपने पास रख लेते हैं, तो आप वंडा और साइलेज खिला रहे हैं, तो आप मैक्सिमम 2 लोग वहाँ पे हायर करें, वो इजीली सारे मामला संभाल सकते हैं और बड़ी आसानी से। हमारे पास जो बंदा है वो 2 घंटे सुबह उसका मैक्सिमम लगते हैं, 1.5 से 2 घंटा मैक्सिमम, जिसमें इवन कि 1-2 जानवर हमारे पास ऐसे हैं जो जो हमने दूध के लिए रखे हुए हैं, वो बाज़ औक़ात हमने सब चारा वगैरह देते हैं, वो काटने के मामलात भी होते हैं। वो सारा मिला जुला के उसके 2 घंटे सुबह काम होते हैं और 1.5 से 2 घंटा शाम में। दोपहर वाला जो सारा गैप है हमारा बंदा तो उसमें फ्री रहता है। तो आप अगर इवन के 100 बछड़े की फार्मिंग करना भी चाह रहे हैं, तो 2 बंदे आपके लिए इनफ है। इसमें ज़्यादा परेशान होने की बात नहीं है कि आपको इतने ज़्यादा कोई बंदे लेबर हायर करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है। लेकिन अगर आप सब्ज़ चारे की तरफ जाएंगे तो आपको ज़रूर लेबर मैं कहता हूँ हायर करनी पड़ेगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है
तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अल्लाह ताला आपका और हमारा हामी और नासिर हो। थैंक यू जी, अल्लाह हाफ़िज़।